ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਮਹਾਰਾਜਾ ਬੈਂਕੋਟ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਵੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਆ ਅ ਅੱਜਕੱਲ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਈਦ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜੀ ਵੀ ਈਦ ਐਥੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਦੋ ਤਿੰਨ ਵਾਰੀ ਮਨਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇੱਥੇ ਵੀ ਕਲੰਡਰਾਂ ਦੇ ਰੋਲੇ ਪਏ ਨੇ ਔਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਈਦ ਵੀ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਮਨਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮਨਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਪਰ ਮਹਾਰਾਜਾ ਬੈਂਕੋਟ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਚਾਂਦ ਰਾਤ ਬਾਜ਼ਾਰ ਇੱਕ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਔਰ ਇੱਥੇ ਰੌਣਕਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਗਲਬਤ ਹੋਰੀ ਆ ਕਿਤੇ ਮਹਿੰਦੀ ਲਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਆ ਕਿਤੇ ਚੂੜੀਆਂ ਤੇ ਕਿਤੇ ਸੂਟ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਹ ਸਾਰੀ ਗਲਬਤ ਇਸ ਇਵੈਂਟ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਹਮੇਰਾ ਜਮਾਲ ਭੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗਲਬਤ ਕਰਦੇ ਆ ਹਮੇਰਾ ਜੀ ਜੀ ਆਣ ਅੱਛਾ ਇਹ ਬਤਾਈਏ ਆਜ ਇਹ ਜੋ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਆਪਕੋ Eid ਮੁਬਾਰਕ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਥੈਂਕ ਯੂ ਅੱਛਾ ਇਹ ਜੋ ਇਵੈਂਟ ਹੈ चांद रात बाजार इसका ईद के साथ कैसे संबंध है देखिए हमारी साल में दो ईदें होती हैं तो ये हमारी जिसे बड़ी ईद कहा जाता है बकरीद जी बड़ी बकरीद है इसमें हम लोग कुर्बानी देते हैं जैसे कि क्योंकि हमारे प्रॉफिट ने दी थी तो उनकी उनकी सुन्नत को याद करते हुए हम ये करते हैं जो थोड़ा सा हो जाता है क्योंकि हज भी लोग करते हैं है। तो इस वजह से हम लोग इसको बहुत जोश व खरोश से मन मनाते हैं और बहुत खुशी से मनाते हैं तो बस वही हम भी कर रहे हैं यहाँ पे प्रदेश में रहते हुए ये कोशिश की चलो सबको एक ऐसी जगह दे जहाँ हम खुशी को मनाएं तो इन कल नमाज़ भी होगी ईद सब लोग जमा होंगे तो बस इस वक्त आयशा राउफुरी ने उन्होंने पूछते हैं आज के इस प्रोग्राम बारे थे, और सब तो पहला था जी आयशा जी आपको ईद की बहुत बहुत मुबारक बहुत शुक्रिया जी और ये बताएं ये जो चांद रात का फंक्शन हो रहा है ये पर्टिकुलरली ईद के साथ ही इसका कोई रिलेशन होता है या वैसे ही है कि चलो भाई तोहफा देना होता है कोई तो लेकर जाए देखिए ईद का मतलब होता है खुशियाँ मनाना तो बेसिकली so, ये इसको कुर्बानी वाली ईद कहते हैं जैसे हमारी दो ईदें होती हैं वो तो पिछली ईद होती है लेकिन ये कुर्बानी वाली ईद है इसमें एनिमल स्लॉटर होता है ईद वाले रोज और जो हज हज करने सऊदी अरब गए हुए लोग वो हज की कम्पलीशन पे खुशी मनाते हैं और उनकी खुशी में हम पूरी दुनिया में खुशी मनाते हैं तो देश और फिर चांद रात उस खुशी से पहले की एक रात है अच्छा चांद रात उस रात से पहले की रात है इसमें ये जो तोहफे एक दूसरे से लेते हैं या अपने आप ही खरीद कर लोग लेते हैं सामान अब वो देखे ना हमारे यहाँ जो खुशी का मतलब होता है कि ड्रेस अप होना अच्छा अब ड्रेस अप में कुछ खुतिन को उनके हस्बैंड दिलाने आए होते हैं अच्छा। कुछ अपनी सहेलियों के लिए ले रही होती हैं कोई मदर इन लॉस के लिए कोई मम्मी के लिए तो सब तरह का है अपने लिए भी लेना है और दोस्तों को तोहफे भी देने ठीक है बहुत बढ़िया जी वेरी नाइस के बहुत सारी कम्युनिटी जो दे फील अमंग यू नो जब सारे लोग इकट्ठे होते हैं तो बहुत खुशी भी होती है और अपने जैसे ना अपने कल्चर में होता है कि भाई आराम से सामान खरीद रहे हैं कोई भागम भाग नहीं oh yes. सुकून है बहुत कुछ तो ये फन शॉपिंग हो रही है कि जिसकी जरूरत नहीं भी है तो वो भी हो रही है और वो ये कई दफा हस्बैंड्स कहते हैं भाई अलमारी तो भरी हुई है कपड़ों से और चीजों से बट लाइक क्या दिल्ली होता है इतने पे नया ही जोड़े पहनेंगे तो अच्छा जो इधर सामान है उसकी कीमत बाजार से सस्ता है या महंगा है कैसे चलता है अब देखिए जो कुछ यहाँ पर मिल रहा है ना वो यहाँ के बाजारों में तो नॉर्मली नहीं मिलता अच्छा मिलता नहीं है मिलता नहीं है या तो ये खातीन घरों से बिजनेस कर रही है या फिर वो इन ईदों के लिए ही कपड़े मंगवाती है बिजनेस के लिए तो ये कपड़े इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश से डायरेक्टली आ रहे हैं तो ये वाला चीजें हमें यहाँ की मार्केट में बहुत मुश्किल मिलती है ठीक बहुत बहुत यू आपका यूनिवर्सिटी में भी आपको बहुत बहुत मुबारक शुक्रिया थैंक यू साम देखे दे जुड़न लाई सब्सक्राइब करो चैनल पंजाबी नोटिफिकेशन लाई बेल आइकन वाले बटन ऐसी क्लिक करो